अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। कैरियर का पैकेज यूनिट है डजर मास्टर। इसमें साउंड आ रहा है। अब साउंड आ रहा है, उसको कैसे चेक करते हैं टोटल हम बताएंगे। पहले हम लोग को ऑब्जर्व करेंगे साउंड किधर से आ रहा, ब्लोअर साइड है या फिर कंप्रेसर साइड है। ठीक है, इसको ऑब्जर्व करेंगे और कैसे चेक करेंगे और कैसे ट्रेस फोल्ड आउट करेंगे क्या चीज़ का साउंड है, कंप्रेसर का है, कंडेंसर फाइन मोटर का है, इवापोरेटर का है या फिर बॉडी का है। ठीक है, तो चलिए हम सबसे पहले हम मशीन को हम लोग यहाँ से ऑन रखे। अभी मशीन हमारा ऑन है, तो अभी हम लोग कैसे चेक करेंगे। सबसे पहले हम लोग सिंगल बाय सिंगल चेक करेंगे। ये ब्लोअर का कॉन्ट्रैक्टर है, ब्लोअर का कॉन्ट्रैक्टर है, इसको हम लोग पुश करेंगे। आवाज़ किधर से आ रहा है वो देखना होगा। नॉर्मली आप आवाज़ आराम से पता चल जाएगा किधर आ रहा है, ब्लोअर साइड मशीन चलता हुआ रहेगा। तो लेकिन फिलहाल हम आपको बताते, देखिए ब्लोअर ऑन किए, ब्लोअर ऑन किए, इसमें कोई साउंड नहीं है ब्लोअर में। अब हम लोग बंद कर दिए। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, कंप्रेसर कॉन्ट्रैक्टर है, कंप्रेसर का चालू लाइन है। ठीक है, ऐसे आप, ठीक है। अभी हम लोग बी केयरफुल। हाँ, कंप्रेसर का भी कोई साउंड नहीं है, दूसरा कंप्रेसर है, दोनों का कोई साउंड नहीं है। ठीक है, अब यहीं से अब पता चल जाए किस में साउंड आ रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, ब्लोअर को पुश करेंगे। ठीक है, ब्लोअर को पुश करेंगे, सॉरी कंडेंसर फाइन मोटर का पुश किए। कंडेंसर फाइन मोटर में साउंड आ रहा है। ठीक है, अब हम लोग ट्रेस आउट करेंगे जो कंडेंसर फाइन मोटर में साउंड आ रहा है वो किस कारण आ रहा है। या तो मैकेनिकल प्रॉब्लम है या कोई पार्ट इसका कोई लूज़ हो गया। अभी हम लोग कंडेंसर फाइन मोटर साइड खोलेंगे। ठीक है, हम लोग उधर कवर खोल रहे हैं। अभी हम लोग क्या किया, पावर को शट डाउन कर लिए, पावर शट डाउन कर लिए ताकि हम लोग उधर खोलेंगे, इन साइड जाएंगे तो कोई एक्सीडेंट ना हो। ठीक है, तो सबसे पहले हमेशा याद रखिए बोल्ट इधर गिर जाएगा। इधर ये जो कंडेंसर फाइन मोटर है इसमें कैसा साउंड आने का, देखिए कंप्रेसर को दोनों चेक किए, कंप्रेसर को मैकेनिकल साउंड नहीं, कभी कभी होता है कंप्रेसर भी मैकेनिकल साउंड आता है जिसके कारण साउंड रूम पे जाता है। कभी कभी होता है कंडेंसर फाइन मोटर के साउंड आता है मैकेनिकल हो या फिर कोई बॉडी सट रहा है या कोई नट टच है फाइन ब्लेड का वजह से, समझे। कभी होता है इवापोरेटर, जो इवापोरेटर मोटर है उसमें की भी कारण से साउंड आता है, बैरिंग का वजह से, बेल्ट का वजह से। ठीक है, तो पहले क्या स्टेज चेक करेंगे हम लोग, इवापोरेटर साइड है अगर तो बैरिंग बेल्ट उल्ट चेक करेंगे, सब कुछ ठीक ठाक है तो कंडेंसर फाइन मोटर चेक करेंगे। सेपरेट सेपरेट हम लोग ऑन करेंगे तो मालूम चल जाएगा साउंड क्यों आ रहा है। ठीक है, तो मैकेनिकल साउंड तो इसका कंप्रेसर का भी नहीं है। अब साउंड आ रहा है मेरा कंडेंसर फाइन मोटर से। तो यहाँ पे देखिए ये जो फाइन मोटर चल रहा है इसमें एक बूस है। ठीक है, ये बॉडी में टच कर रहा है लेकिन इसका उतना साउंड जाके नहीं रूम पे। ठीक है, तो इसका एक कारण नहीं है साउंड आने का रूम पे। ठीक है, तो फिर क्या कारण है अभी हम उसको आपको दिखाते हैं। देखिए ये कंडेंसर फाइन मोटर का ब्लेड का लेवल देख लीजिए, ब्लेड जो है। ठीक है, और देखिए दूसरा जो है ये देखिए, ये कंडेंसर फाइन मोटर जो है ये क्या हुआ है, ये लूज होके नीचे गिर गया। देखिए नीचे गिर गया मतलब ये बॉडी में गिर गया, टच हो रहा है। देखिए यहाँ टूट में भी टच है। ठीक है, जब ये घूम रहा है तो क्या हो रहा है, ये टच कर रहा है। टच करने की वजह से क्या हो रहा है, साउंड पैदा हो रहा है और वो साउंड रूम पे जा रहा है। ठीक है, जिसका कारण हमको कंप्लेन आया था कि पैकेज यूनिट में साउंड आ रहा है चेक करने के लिए। तो हम लोग अभी जैसे ही आए, हम लोग नॉर्मली देखिए जो इस फील्ड में काम करते हुआ है, जिसको एक्सपीरियंस हो गया 8-10 साल का, तो उसको ईजी विथिन 2-3 मिनट्स में सॉर्ट आउट कर लेता है कि भाई साउंड क्या चीज़ का क्या प्रॉब्लम है। कभी कभी कंप्रेसर बोल्ट ढीला है, इसका कारण से भी साउंड आता है। कंप्रेसर में मैकेनिकल प्रॉब्लम होगा, इसके कारण से भी साउंड आता है। या फिर फाइन ब्लेड टच हो रहा है, जैसे इसमें देखिए फाइन नट जो है, देखिए फाइन नट जो है ये फाइन नट यहाँ से खुल के गिर गया और ये नीचे आ गया। देखिए यहाँ पे फाइन ब्लेड फिट था, ये नीचे आ गया, जिसके कारण ये साउंड पैदा हो रहा है। ठीक है, कभी कभी इसका बैरिंग का प्रॉब्लम से भी होता है, साउंड आता है। ठीक है, ऐसी इवापोरेटर का साइड है, इवापोरेटर का मोटर में बेल्ट लूज हुआ या मोटर का प्रॉब्लम हुआ या बेस ढीला हुआ, जैसे सब बेस ढीला रहेगा तो इसमें भी साउंड आएगा। ये नेट है, नेट टच करेगा या नेट का लूज रहेगा, जैसे यहाँ पर नेट का नट सब है, ये सब लूज रहेगा, ये जो देख रहे हो आप लूज रहेगा तो भी साउंड आएगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कर, सब्सक्राइब कर मेरे चैनल को। फिर इंशाल्लाह एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी इसको हम लोग देखें, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आगे जो तागी दिख रहा है, यहाँ पे आगे देखिए, यहाँ तागी है, यहाँ पे हम लोग इसको ऊपर करके नट को टाइट कर देंगे फैन का, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा इंशाल्लाह। फिर एक नया वीडियो के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़। अच्छा लगता है तो लाइक कर, सब्सक्राइब कर मेरे चैनल को। विदिन 2 से 3 मिनट के अंदर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा ये। फिर एक नया वीडियो एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।